सुबह सुबह मेरी वाइफ ये क्या नमक डालने लगी गैस के ऊपर। मैंने पूछा ये क्या कर रही हो, घर का नमक खराब कर रही हो, साथ ही में गैस भी खराब कर रही हो, ये कौन सा तरीका है। तो वाइफ बोली नहीं, ना नमक खराब हो रहा है ना गैस। मैंने कहा दोनों चीज़ें मुझे तो खराब होती नज़र आ रही हैं, तुम क्या बात कर रही हो। तो बोली मुझे 1 मिनट समझाने का मौका दो, मैं आपका नमक बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होने दूंगी, साथ ही में गैस को भी खराब नहीं होने दूंगी। सबसे पहले उसने गैस के ऊपर एक पानी की केटल ले ली और 2 चम्मच के आसपास इसमें नमक डाल दिया। नमक डालने के बाद उसने इस चम्मच से ही इस नमक को अच्छे से मिक्स करना शुरू कर दिया। पानी में नमक को अच्छे से घोल लेना है, ऐसा उसने बताया, और पानी को अच्छे से बॉयल कर लेना है। पानी बॉयलिंग पे बहुत जल्दी आ जाएगा, लगभग 5-1 मिनट में, लेकिन हमें बाकी प्रक्रिया को पूरा कर लेना होगा इतने समय में। तो मेरी वाइफ ने क्या करा, एक और बर्तन ले लिया जिसमें